बोल लीजिए, क्योंकि आपके इन बातों से आप ही का कैरेक्टर लीक हो रहा है। हमारा कैरेक्टर लीक हो रहा है? हमारा कैरेक्टर कोई नीट का पेपर है जो लीक हो जाएगा? है? कंचना जी, थोड़ा इस मुद्दा पर भी कभी हमला कीजिए आप। जैसे आपने हमला किया था मासूम लोगों पे अपने इंस्टीट्यूट के बाहर, फायरिंग करवाई क्यों थी आखिर आपने? साबित क्या करना चाहते थे आप? बताइए। वाह ताज।